हेलो गाइस आज हम बनाएंगे रगड़ा पेटिस जो बम्बे का ये फेमस स्ट्रीट फूड है बॉम्बे में ये प्लेन रगड़ा और पेटिस मिलती है और ऊपर वो लोग चटनी डाल के देते हैं ये मैंने तड़का वाला रगड़ा और पेटिस बनाई है आप ये रेसिपी ज़रूर से देखिए और ये रेसिपी आप बनाइए भी तो आपको खाने में भी बहुत मज़ा आएगा मैंने ये वाइट वाले मटर लिए हुए हैं उसको ओवरनाइट मैंने भिगो के रखा था और उसका एक्स्ट्रा पानी हटा के मैंने उसे आठ सीटी तक बॉईल कर दिया था और मैंने पोटैटो भी बॉईल किए हुए हैं पहले से पोटैटो बॉईल करके रखेंगे तो आपकी पेटीस बढ़िया बनेगी अब ये पोटैटो को मैं थोड़ा मेसर से मेस कर लूँगी आपको भी बहुत मेस नहीं करना है थोड़े पोटेटो तो को पीसीस रहे वैसे ही हमें पेटीस चाहिए तो पेटीस खाने में भी अच्छी रहेगी और आप जब बनाओगे तब आपकी पेटीस भी बहुत बढ़िया बनेगी अभी इसमें मैंने एक चम्मच आलू मिर्चा की जो मैं घर में बनाती हूँ वो पेस्ट डाली हुई है एक चम्मच हल्दी पाउडर डाला हुआ है दो चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डाला हुआ है और एक चम्मच मैंने गरम मसाला डाला हुआ है और स्वाद अनुसार नमक डाला हुआ है अभी मैं उसमें हरा धनिया डालूँगी हरा धनिया भी आपको अच्छे क्वांटिटी में डालना है ताकि पेटीस में उसका एक बहुत अच्छा टेस्ट आएगा अब मैंने इसमें इस आधा नींबू का रस डाला है आपको भी थोड़ा ही रस डालना है बहुत खट्टी पेटीस नहीं बनानी है अब ये मसाले को मैंने सारा मिक्स कर दिया है और मैं इस ऐसी पेटीस बनाती जाऊँगी पेटीज छोटी या बड़ी आप आपके हिसाब से बना सकते हो मैं बहुत छोटी नहीं और बहुत बड़ी नहीं वैसी पेटीज बनाती हूँ और उसके ऊपर मैंने क्लॉन फ्लोर से थोड़ा कोट किया हुआ है ताकि थोड़ी पेटिस हमारी करारी और कुरकुरे बने आप भी कॉन फ्लोर का उपयोग जरूर करिए तो आपकी पेटीज भी बहुत ही अच्छी और बढ़िया बनेगी अभी मैंने एक नॉनस्टिक का पैन लिया है और पैन में मैंने चार पांच चम्मच ऑयल का डाला है और ऑयल गरम हो तब तक मैंने थोड़ी पेटीस भी बना के रख दी है अभी ये ऑयल गर्म हो गया है तो मैं इसे मैं पेटीस सेकने के लिए रख दूँगी आपको पेटीस अच्छी गोल्डन ब्राउन होने तक सेकनी है नीचे से भी और ऊपर से भी अभी नीचे से ये गोल्डन ब्राउन हो गई है तो मैं इसे पलटा लूँगी और उसके बाद में उसे भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन तक होने तक सेकूंगी आपको भी ये और बहुत बहुत फास्ट नहीं और बहुत स्लो नहीं ऐसी आज मीडियम आज पे आपको सेकना ये है ये देखिए पेटिस बन के रेडी है ये पेटिस कितनी कुरकुरी और अच्छी लग रही है रगड़ा पेटिस में थोड़ी कुरकुरी पेटिस हो तो बहुत ही अच्छी लगती है अभी मैंने इसमें तीन बड़ी चम्मच ऑयल डाला है और दो चम्मच मैंने जीरा डाला हुआ है जीरा अच्छे से उसकी फ्लेवर ऑयल में आने लगेगी उसके बाद मैंने दो चम्मच हींग डाली हुई है हींग डालना बहुत ही अच्छा है ताकि जो वटाने हैं उसका गैस नहीं हो कुछ भी अभी मैंने एक ऑनियन को कट करके डाला है और आलू लहसुन की मैंने पेस्ट बनाई हुई थी उसको डाला हुआ है और इसको मैं अच्छे से थोड़ा फ्राई करूँगी हमें प्याज को बहुत ब्राउन भी फ्राई नहीं करना है अब मैंने इसमें एक टमाटर डाला हुआ है और प्याज और टमाटर को मैं अच्छे से भूनूँगी ताकि प्याज और टमाटर अच्छे से भुन जाए उसके बाद में इसमें स्वाद अनुसार नमक डाला हुआ है नमक डालने से प्याज और टमाटर तुरंत ही पकने लगते हैं और अच्छे से टमाटर पक भी जाते हैं जब हम नमक डालते हैं तब अब मैंने एक चम्मच हल्दी पाउडर डाला है एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डाला है और मैं जो घर में बना के रखती हूँ वो दो चम्मच आलू मरचा की मैंने पेस्ट डाली हुई है और ये कारा संचल डाला हुआ है कारा संचल डालने से बहुत ही बढ़िया एक रगड़ा में टेस्ट आएगा और हमारा रगड़ा बहुत ही चटपटा बनेगा आपको खाने में भी बहुत मज़ा आएगी अब ये मसाला पकने लगा है और ये पक के रेडी भी हो गया है अब ये मसाला पकने के बाद अब मैं इसमें जो बॉईल किए हुए वाइट मटर थे उसको डाल दूँगी और उसको भी अच्छे से थोड़ा पकने दूंगी और मैं थोड़ा पानी डालूँगी इसमें मैंने एक छोटी कटोरी पानी डाला है और अभी मैं इसे अच्छे से पकने दूंगी मटर में स्टार्च होता है तो जैसे जैसे ये मटर पकते जाएंगे वैसे वैसे ये रगड़ा ठीक होता जाएगा तो आप भी देखिए बहुत ज़्यादा भी नहीं पकाना है ताकि एकदम रगड़ा ठीक हो जाए अभी मैंने एक चम्मच गरम मसाला डाला है और मैंने हरा धनिया डाला हुआ है अभी ये रगड़ा मेरा बनके रेडी है अब मैं इसे सर्व कर देती हूँ ये पहले पेटीस रखेंगे उसके बाद जो हमने रगड़ा बनाया हुआ है वो रखेंगे रगड़ा आप थोड़ा बहुत गाड़ा नहीं वैसा ही रखिए तो आपको खाने में भी मज़ा आएगा अभी मैंने इसके ऊपर रगड़ा अच्छे से डाल दिया है ये देखिए मेरा ये रगड़ा टरी वाला है तो ये कितना अच्छा दिख रहा है और खाने में भी बहुत ही बढ़िया लगेगा अभी मैं इसके ऊपर थोड़ी प्याज कटी हुई डालूँगी और उसके बाद में उसके ऊपर थोड़े टमाटर डालूंगी आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं उसके बाद ये मेरी जो चटनी है वो घर में बना के रखी हुई थी इमली की वो मैंने दो चम्मच डाली हुई है और उसके ऊपर हरा धनिया डाला है ये मेरी रेसिपी बन के रेडी है तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए लाइक करें और सब्सक्राइब करें